हाय गाइस, तो हम बनाएंगे पिज़्ज़ा विदाउट माइक्रोवेव। इसके लिए हमें चाहिए 1 कप मैदा। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा बेकिंग पाउडर, शुगर, नमक और बारीक कटा हुआ लहसुन की कलियाँ। इन सबको मिक्स करके हम एक डो तैयार करेंगे। इस डो को आप 3 से 4 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब इस तैयार डो से हम बनाएंगे पिज़्ज़ा का बेस। इस बेस को तैयार करने के बाद हम किसी पैन के अंदर बटर लगा के इसे रख देंगे। इसके ऊपर लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस, चीज़ सॉस। इन सबको स्प्रेड करके इस पर हम डालेंगे थोड़ा ग्रेटेड चीज़, और ताकि बहुत ही चीज़ी हमारा पिज़्ज़ा तैयार हो सके। इसके ऊपर डालेंगे हमारी मनपसंद वेजीज़ और थोड़ी मोज़रेला चीज़, और इसे प्री हीटेड ओवन के अंदर 10 से 15 मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे। और 10 से 15 मिनट बाद हमारा पिज़्ज़ा तैयार है। खाओ पियो और मज़े करो।